चलो पिकनिक पर चला जाए। चलते हैं भैया। सामान डाल दिया, हमारा काम पूरा हो गया। पर हमें जाना कहाँ है? ये देखिए भैया। ओए समझ गया, समंदर किनारे। चल फिर। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि हमारे साथ कॉकरोच भी है? लगता है नहीं, ऐसा ही है मामू। ओए बड़ा हंस रहे थे कॉकरोच, फौजी बिल्ले ने हंसी रोक दी। अच्छा है। निकल जाओ। रुकिए भैया और सुनिए मेरी बात।